हेलो दोस्तों, कंप्यूटर हार्डवेयर टिप्स में आप सबका स्वागत है। आज मैं एक नया प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेके आया हूँ इस वीडियो में। हमारे पास एक लैपटॉप आया है जिसका मॉडल डेल P25F है। अब इस मॉडल में प्रॉब्लम ये आ रही है कि मैं अभी आपको कुछ आवाज़ सुनाता हूँ। वो अब लैपटॉप बिल्कुल ओके वर्किंग चल रहा है, लेकिन इसकी फ़ैन से बहुत तेज़ आवाज़ आ रही है। तो उस आवाज़ को किस तरह से रिपेयर करेंगे, किस तरह से, आइए देख मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाता हूँ। कितना तेज़ आवाज़ आ रही है और ये कस्टमर को काफ़ी इरिटेट करता है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, आइए देखते हैं। इसके लिए पहले मैं इसको शट डाउन करता हूँ। काफ़ी स्लो भी चल रहा है ये, अभी आवाज़ और भी ज़्यादा तेज़ हो गई है, आप देख सकते हैं कितना तेज़ आवाज़ हो चुका है। तो मैं इसको शट डाउन कर देता हूँ सीधा। अब इसको खोलेंगे बैक साइड कवर, ताकि इसको रिपेयर कर सकें। इसका ये स्क्रूज खोल लेंगे फेस, फिर इसका पहले बैटरी निकालेंगे इस तरह से लॉक को बाहर करके। इसके बाद ये डीवीडी ड्राइव है, इसको निकालेंगे। डीवीडी ड्राइव निकालने के बाद हार्ड ड्राइव को निकालेंगे। ये इस तरह से निकल गया। मैं इधर रख देता हूँ इसको। और ये इधर जितने भी सारे स्क्रूज लगे हैं उसको खोलना होगा। इसको सारा पेंच बाहर निकाल लेंगे। इधर भी स्क्रूज ओपन करेंगे। इसके पहले इसको कीपैड को बाहर निकालेंगे इस तरह से। यहाँ पे लॉक होता है, इसको लॉक को ओपन करना होता है तो कीपैड बाहर आ जाएगी। इसको थोड़ा आराम से खोलेंगे तो ये बिल्कुल आराम से, इसको लॉक को प्रेस करना होता है। जैसे लॉक प्रेस करेंगे वो अपने आप खुल जाएगा। देख लें, खुल गया। इसको बाहर निकाल लिया कीबोर्ड। अब इसको इधर का पेज खोलेंगे। जितने भी पेज लगे हैं इसको खोलना होगा।
फैन की प्रॉब्लम की वजह से काफ़ी हीट हो रखा है। देखिएगा दोस्तों, सारे पेज खुल गए हैं। अब इसको वायर को बाहर निकाल लेंगे ताकि वायर ख़राब ना हो। जो जो कनेक्शन है उसको बाहर निकाल लेंगे। एक ये माउस का है, इसको निकाल लेंगे। एक ये पावर ऑन का है, इसको भी यहाँ से निकाल लेंगे। अब इसको आराम से इसको खोल पाएंगे। इधर देखना होगा कोई पेज तो नहीं है। जस्ट यहाँ पे 4-5 पेज है तो उसको भी खोलना होगा। स्क्रू ड्राइवर चाहिए होगा। इसको ट्राई करते हैं। ये खोल लेंगे 1 बाय 1 करके। ये 4 बहुत बारीक स्क्रूज है तो उसको आपको खोलना ज़रूरी है, जब ये लैपटॉप खुल पाएगा। तो खोलने की कोशिश करते हैं। ये बिल्कुल खुल चुका है। एक वायर निकालना रह गया, इसको निकाल दिया। अब इस फैन को हमें बाहर निकालना होगा। फैन को निकालने के लिए पूरा हमें मदरबोर्ड खोलना होगा, जब ही निकल पाएगा ये। स्पीकर वायर कर देता हूँ।
देखा दोस्तों, ये मदरबोर्ड निकल गया है। इसका फ़ैन, ये हमें फ़ैन को खोल के बाहर निकालना है। इसको इधर रख लेते हैं, फिर इसको खोल लेते हैं। ये देखा दोस्तों, ये बिल्कुल ये बाहर आ गया है फ़ैन के साथ। अब इसको हमें फ़ैन, ये मदरबोर्ड है और इसको फ़ैन को बाहर निकालना होगा ताकि हम इसको चेंज कर पाएँ। ये पूरा बिल्कुल ब्लॉक हुआ पड़ा है, इसलिए इससे बहुत सारी आवाज़ें आ रही थी। तो इसको रिपेयर करेंगे। दोस्तों ये अब इसको फ़ैन को रिप्लेस करके फिर उसके बाद मैं आपको इस वीडियो को दिखाता हूँ कि किस तरह से उसको हम फ़ैन करके वापस उसको पैक करके बंद करेंगे। ठीक है दोस्तों। तो देखा दोस्तों, इसमें हमने अभी फ़ैन चेंज कर दिया है। ये ओल्ड फ़ैन है, ये इस तरह से ओपन खुल के और फिर हमने चेंज करा है अभी। तो इस तरह से वेरी इजीली चेंज कर सकते हैं इसको, फ़ैन को। और इसमें जो भी अब कनेक्टर है इसको सारा बंद करना है। जितने भी कनेक्शन है उसको वापस लगा के फिर इसको क्लोज करना है। ये हो गया दोस्तों। इसको अब कवर को बंद कर देता हूँ। पहले इसको क्लीन करना होगा सारा। क्लीन करने के बाद इसको इसमें फिक्स कर लेंगे। एक बार दोबारा चेक कर लेंगे ताकि कोई वायर वगैरह ना रह गई हो, ताकि बाद में फिर प्रॉब्लम ना हो, दोबारा खोलना ना पड़े। इसको सेट करना पड़ेगा। ये हो गया। इसको इस तरह से बंद कर देंगे। यहाँ पे दोस्तों ये इसको वायर को अंदर लगा के लॉक में फंसाना है, नहीं तो ये पावर ऑन नहीं होगा। फिर यहाँ पे एक दूसरा जो माउस के लिए होता है,
ये अगर नहीं लग पाएगा तो माउस नहीं चल पाएगा आपका। और इधर यूएसबी के लिए है ये। बंद हो। एक बार पावर लगा के और ऑन करके चेक कर लेंगे कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। पावर को लगा के अब ऑन करके देख लेते हैं। इट्स वर्किंग फाइन एंड फैन भी बहुत अब बिल्कुल आवाज़ नहीं कर पा रहा। आप देखेंगे तो यहाँ पे मैं रख देता हूँ ताकि आप देखेंगे तो ये आवाज़ नहीं हो। बंद करके फिर अब इसको सारा वीडियो बड़ा होने वाला है वैसे। कीबोर्ड को लगा लेता हूँ। कीबोर्ड को इस तरह कनेक्ट कर लेंगे, पहले इसको लॉक कर लेंगे। उसके बाद इसके जितने भी इधर के स्क्रूज थे वो आपको बंद करने हैं। स्क्रूज लगाएंगे। वन, टू, थ्री, फोर, फाइव। इस तरह से सारे पेंच लगा लेंगे। स्क्रूज, सारे स्क्रूज फिक्स करने के बाद अब कीबोर्ड को भी इस तरह से फिक्स करेंगे। इसको ऊपर से प्रेस करेंगे, वो अपने आप जाके लॉक हो जाएगा। अब इधर से सबसे पहले जो हमने छोटे पेच खोले थे उसको लगा लेते हैं, वन बाय वन करके। ये हो गया दोस्तों। अब इसकी हार्ड ड्राइव फिक्स कर लेते हैं। हार्ड ड्राइव का पेच लगाएंगे।
एक और ये हो गया। बैटरी को लगा लेता हूँ। ये बैटरी फिट हो गया। डीवीडी ड्राइव को क्लीन करके लगा लेते हैं। इसको लगाने के बाद इसको पहले इसको लगाएंगे। ये फिट हो गया दोस्तों। तो आपने देखा ये वीडियो बहुत कितनी इजी तरीके से आप इसको प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। आपको इसके लिए सिर्फ फ़ैन को ऑनलाइन परचेज करके भी मंगा सकते हैं, आपके पास अवेलेबल, या फिर आपके आसपास मार्केट में ट्राई कर सकते हैं। बेस्ट होगा कि आप ऑनलाइन मॉडल नंबर लिख के फ़ैन मंगा लेंगे, फिर उसके बाद आप ओपन करके इसको आप इजीली अपने घर पे रिप्लेस कर सकते हैं। मैं अब आपको ऑन करके दिखाता हूँ। कीबोर्ड आई थिंक नहीं चल रहा है। देखते हैं क्या करते हैं। तो इस तरह से आप अपने घर पे इसको आराम से आप फ़ैन को रिप्लेस करके और ये प्रॉब्लम सॉल्व। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। हैव ए नाइस टाइम।